आज मैं पीसी बिल्ड करने का सही तरीका A to Z दिखाने वाला हूँ, तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना। सबसे पहले सीपीयू को मदरबोर्ड पे लगा दिए, सीपीयू के ऊपर थोड़ा सा थर्मल पेस्ट अप्लाई करके सीपीयू फैन को इंस्टॉल कर दिए, फिर मदरबोर्ड को कैबिनेट पे सटा के अच्छे से स्क्रू टाइट कर दिए। अब याद आया कि रैम लगाना तो भूल ही गए। कोई बात नहीं, बड़े बड़े पीसी बिल्ड में ऐसे छोटे छोटे गलती होते ही रहते हैं मेरे भाई। फिर एसएसडी लगा के और सारा कनेक्शन सही से करके कैबिनेट का ढक्कन लगा दिए। रुको, अभी भी पीसी बिल्ड खत्म नहीं हुआ, पहले चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि हम ऐसे ही पीसी बिल्ड करते रहते हैं। आखिर में इस पे बूटेबल पेन ड्राइव डाल के विंडोज 11 इंस्टॉल करने के साथ पीसी बिल्ड हो जाता है खत्म। अगर आपको भी घर बैठे अपना पीसी बनवाना है तो हमारे इंस्टाग्राम पर डीएम कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है।